हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छी होंगी, हम भी अच्छे हैं। आज मैंने फ्लिपकार्ट से कुछ मंगाया है ये, तो मैं इसका अनबॉक्सिंग करती हूँ, दिखाती हूँ क्या है। और ये सब यूट्यूब के लिए ही मंगाया है। तो मैंने ये खोल लिया है, देखते हैं। टन क्या है इसके अंदर? माइक। जो मेरी वॉइस है वो एकदम से क्लियर नहीं आती है, इसीलिए मैंने ये माइक मंगाया ताकि आप तक मेरी जो आवाज़ एकदम से क्लियर आए। ये हम यहाँ और इसको फ़ोन में लगाने के बाद वॉइस अच्छी आती है, एकदम से क्लियर आती है, आसपास की एरिया की आवाज़ नहीं आती है। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। देखते हैं इसका रिव्यू करके किस तरह से, मतलब ये इसमें क्लियर आ रहा है नहीं है क्या है। बाकी जो आसपास की आवाज़ आपको बहुत ज़्यादा आ रही होगी शायद इस वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में नहीं आएगी। इसका रिव्यू करेंगे हम, तो आपको दिखाएंगे। ठीक है, बने रहिएगा इसी तरह मेरे साथ। ये हमने मंगाया है, ठीक है। जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, लाइक शेयर करना करते रहिएगा और ऐसे अपने प्यार और लाइक सपोर्ट बनाए रखिएगा। इसका रिव्यू करके भी दिखाएंगे नेक्स्ट वीडियो में किस तरह से आवाज़ आती है। थैंक यू। ये लगे इसकी ब्लूटूथ पागल क्या कर रही है? चल रही है बैग। ये टूर पे जाएंगी इसीलिए घर पे तैयार कर रही है एक बैग। गोलू बेटू नीचे रख के आओ, जाओ नीचे रूम में। बाबू कुक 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 कुक। समझ में थोड़ा ना आ रही होगी तेरे को, कहाँ रखना होता है? नहीं तुम रूम में थोड़ी रहती हो। नहीं रहता।